हेलो गाइस, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इनटू द वाइल्ड विद द बियर ग्रिल्स शो के बारे में, जिसमें इस बार खिलाड़ी कुमार यानी कि अक्षय कुमार नजर आए थे। दोस्तों, शो की शुरुआत में बियर ने अक्षय को मैप और लोकेशन भेजा है, जिससे अक्षय कुमार बियर ग्रिल्स को जंगल में आसानी से खोज सके। अक्षय बियर को ढूंढते हैं। अक्षय कुमार ने कहा कि मैं मिस्टर बियर का इंतजार कर रहा हूँ, जो पता नहीं कब कहाँ से टपक पड़े। वो जानता है कि मुझे एक्शन बहुत पसंद है, लेकिन हम दोनों में एक फ़र्क है, मैं रियल लाइफ का हीरो हूँ और वो रियल लाइफ का। फिर अक्षय कुमार बियर ग्रिल्स को ढूंढ लेते हैं। फिर दोनों एक ट्रक में बैठकर जंगल के बीचों बीच जाते हैं। दोस्तों, अक्षय कुमार आर्मी के ड्रेस में नजर आए थे। फिर बियर ग्रिल्स और अक्षय कुमार दोनों ही चलते हुए ट्रक से जंगल के बीचों बीच उतर जाते हैं। फिर बियर अक्षय से पूछते हैं कि तुम कहाँ से हो? तो अक्षय ने बताया कि वो पुरानी दिल्ली में पैदा हुए थे। अक्षय ने बताया कि उनकी माँ कश्मीर से थी और डैड पंजाब से थे। अक्षय ने बताया कि उनका पुरानी दिल्ली में एक घर था जिसमें एक साथ तकरीबन 24 लोग रहते थे। बियर ने अक्षय से पूछा कि तुम बचपन में कैसे थे? तो अक्षय ने कहा कि पढ़ाई में मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं था। अक्षय ने कहा कि एक्टर बनने से पहले वो बैंकॉक में मार्शल आर्ट सीखे। अक्षय ने कहा कि मैं थाईलैंड में था, 5 साल वहाँ एक रेस्टोरेंट में वेटर था, खाना भी बनाता था। बियर ने पूछा तुम उन दिनों को मिस करते हो? तो अक्षय ने कहा वो भी क्या दिन थे, सच कहूँ आज मेरे पास पैसा है, सब कुछ है, पर वो लाइफ उसकी बात ही अलग थी। बियर ने पूछा ऐसा क्यों लगता है? तो अक्षय ने कहा तब फ्रीडम बहुत थी, अब मैं एक सेलिब्रिटी हूँ, लोग मुझे जानते हैं, इसलिए फ्रीडम कम हो जाती है। लेकिन मेरा बेटा किसी को कहता नहीं है कि वो मेरा बेटा है, वो लाइमलाइट से दूर ही रहता है। फिर बियर नदी का पता लगाने के लिए अक्षय कुमार को पेड़ पर चढ़ने के लिए उल्लू बनाते हैं। फिर अक्षय कुमार पेड़ पर चढ़ जाते हैं। ये देखकर बियर ग्रिल्स अक्षय कुमार के बारे में कहते हैं कि अक्षय आसानी से पेड़ पर चढ़ गया। ये देखने में आसान लगता है, पर इसे सीखने के लिए कई साल लग जाते हैं, बहुत प्रैक्टिस लगती है। अक्षय ने ये आसानी से कर लिया, इसीलिए अक्षय को लोग खिलाड़ी कहते हैं। फिर दोनों जंगल में थोड़े आगे बढ़ते हैं। वहाँ एक पेड़ के नीचे आराम करने बैठते हैं। अक्षय कुमार अपने साथ लड्डू लाए थे, जो अक्षय ने बियर को दिए। दोनों ने लड्डू खाए। बियर को लड्डू बहुत पसंद आए। फिर बियर ने अक्षय से पूछा कि तुम्हें फिल्म इंडस्ट्री में पहला ब्रेक कैसे मिला? अक्षय ने कहा कि वो मुंबई में मार्शल आर्ट टीचर थे, तो एक स्टूडेंट के पापा ने उनसे कहा कि मॉडलिंग ट्राई क्यों नहीं करते। फिर मैंने मॉडलिंग की तो एक दिन में 21,000 रुपये मिले। मैंने सोचा ये तो लॉटरी है, कहाँ इतनी मेहनत करने के बाद महीने के 5,000 रुपये मिलते हैं, और यहाँ एक दिन के 21,000, कहाँ महीने के 5,000 और कहाँ एक दिन के 21,000। फिर मैं मॉडलिंग करने लगा। फिर मॉडलिंग के दिनों में एक बंदे ने कहा कि एक्टर बनोगे? मैंने कहा कैसे बनते हैं? तो उसने मेरी फ़ोटो देखी और मेरी फ़ोटो एक डायरेक्टर को दिखाई, तो एक डायरेक्टर ने मुझे 3 फिल्मों के लिए साइन कर लिया। वो तीनों फिल्में फ्लॉप हुई। बियर ने कहा अगर तुम फ्लॉप फिल्मों से हार मान लेते तो कामयाब होने के लिए लगातार मेहनत करना बहुत ज़रूरी है। फिर दोनों जंगल में आगे बढ़ते हैं, नदी के पास पहुंच जाते हैं। दोनों को नदी पार करके जाना है। बियर ने कहा नदी तैर के पार नहीं कर सकते क्योंकि नदी में मगरमच्छ है। फिर बियर और अक्षय नदी को लटक के पार करते हैं। नदी के दोनों किनारों के पेड़ पर रस्सी बंधी है। दोनों एक एक करके रस्सी पर लटकते हैं और नदी पार करते हैं। नदी में खूंखार मगरमच्छ होते हैं। दोनों ने जान पे खेल के ये स्टंट किया। फिर बियर सुनील शेट्टी का वीडियो मैसेज अक्षय को दिखाते हैं। वीडियो में सुनील शेट्टी ने अक्षय कुमार को गुड विशेष दी और कहा खिलाड़ी हो पर हर खतरे से खेलना जरूरी नहीं है। फिर बियर ग्रिल्स को हाथी का सूखा गोबर और गीला गोबर मिलता है। बियर ने कहा सूखा गोबर आग जलाने के काम आएगा और गीले से हर्बल चाय बनाएंगे। बियर ने गीले गोबर को निचोड़कर उसमें से पानी निकाला और पानी को गर्म किया। गर्म करने से बैक्टीरिया मर जाएंगे। बियर ने इसे हर्बल चाय कहा है। फिर बियर ने अक्षय से पूछा तुमने इतनी फिल्में की और रोल किए, तुम्हें सबसे ज़्यादा कौन सा पसंद है? तो अक्षय ने कहा पैडमैन, इस फिल्म को मैं कभी नहीं भूल सकता। बियर ने पूछा बचपन में तुम्हारे रोल मॉडल कौन थे? तो अक्षय ने कहा
मेरे पापा मेरे रोल मॉडल हैं, मैं उन्हीं की सिखाई राह पर आज भी चलता हूँ। फिर बेयर और अक्षय ने एलिफेंट पू टी यानी हाथी के गोबर की चाय पी, जो कि अक्षय कुमार को बहुत पसंद आई। फिर दोनों जंगल में आगे बढ़ते हैं। अक्षय और बेयर को हाथी का एक झुंड दिखता है। बेयर ने कहा, हाथी जितना शांत दिखता है पर अपने बच्चे के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। फिर दोनों नदी में छुप जाते हैं ताकि हाथी उन्हें सूंघ न सके, लेकिन नदी में मगरमच्छ होते हैं। हाथी और मगरमच्छ से बचते बचते नदी को तैर के पार करते हैं और एक पुल के पास पहुंच जाते हैं। पुल के ऊपर एक ट्रक आता है और पुल के ऊपर से एक रस्सी फेंकी जाती है और वो रस्सी के सहारे पुल पर चढ़ जाते हैं और पुल पर चढ़कर वो ट्रक में बैठकर जंगल से चले जाते हैं। दोस्तों, अक्षय कुमार ने कहा कि ये दिन याद रहेगा, उन्हें ऐसे एडवेंचर करना पसंद है और वो बेयर ग्रिल्स से जलते हैं क्योंकि बेयर ऐसा करते रहते हैं। दोस्तों, फिर बेयर ग्रिल्स ने भी अक्षय कुमार की तारीफ़ की। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करिए, अच्छा लगा है तो लाइक करें। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।